अगर आप अंडे के ऊपर कोल्ड ड्रिंक डालते हो तो वो अंडा कुछ इस प्रकार से बन जाएगा। लेकिन इस बंदे को वीडियो पर जरा भी यकीन नहीं होता तो ये भी एक कोल्ड ड्रिंक ले आता है और साथ ही एक अंडा और गिलास भी ले आता है, फिर इस अंडे को गिलास में डाल देता है और ऊपर से कोल्ड ड्रिंक डालने लगता है। अब ये इस ग्लास को पूरा भरकर कुछ टाइम के लिए ऐसे ही छोड़ देता है। लेकिन क्या ये अंडा कांच के अंडे की तरह होगा या फिर नहीं, वो देखने से पहले आपके सामने दो चीज है, एक तरफ पानी और दूसरी तरफ शराब। तो आप किसको पसंद करो? मेरी तरह पानी को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। याद रहे, ये काम सिर्फ वही करेगा जो पानी को पसंद करता है, कोई शराब पीने वाला बेवड़ा नहीं। कृपया बेवड़े इस वीडियो से दूरी बनाए रखें। लास्ट में आप लोग देख सकते हो जैसे ही ये आदमी अंडे को बाहर निकालता है तो ये अंडा तो बिल्कुल कांच के अंडे की तरह